Hi friends, welcome to my Dvija. Lot of people are asking श्रेया बच्चे को बर्थिंग कब तक करवाना चाहिए? क्या हम लोग को ये कॉन्स्टेंटली करना है? सॉलिड खाना खिलाते हैं तभी भी करना है या सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग चालू है तभी करना है? ये पर्टिकुलर क्वेश्चन का जवाब जानेंगे आज के पर्टिकुलर वीडियो में। सो ऑल ऑफ यू, बर्पिंग एग्जैक्टली हम लोग करवाते क्यों है? बिकॉज ब्रेस्ट फीडिंग या बॉटल फीडिंग जो भी बच्चा ले रहा है, फीड लेते वक्त कई सारे समय ऐसा होता है जहाँ पे बच्चा मुंह से सांस लेता है, मुंह खुला रख के सो जाता है। बच्चा खाना खाते वक्त भी कई बार बहुत सारा एयर गल्पिंग कर लेता है। उसके साथ ब्रेस्ट फीडिंग डाइजेशन, उसके साथ जो सॉलिड खाना बच्चा खाता है उसका डाइजेशन जब भी होता है तभी बहुत सारे गैसेस रिलीज होते हैं। वो या तो नीचे से पास होता है या ऊपर से पास होता है, बट उसका पास होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर बच्चे को हम लोग इनिशियल डेज में बर्पिंग नहीं करवाते हैं तो इनफैक्ट आप लोग को रियलाइज होगा कि बच्चे को उल्टी करना, बच्चे को इंडाइजेशन होना, बच्चे को कॉलिक होना, ये बहुत ज्यादा कॉमनली पाया गया है। इसलिए बर्पिंग इज एक्सट्रीमली इम्पोर्टेंट। अगर आपका बच्चा पाउडर फेड है, मतलब लैक्टोजन अगर लेता है, तो बच्चे को पाउडर फीडिंग जब तक चालू है तब तक बच्चे को बर्पिंग करवाना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपके बच्चे को स्पिटअप का इशू है, बच्चा उल्टी बहुत ज्यादा करता है, तो बच्चे को बर्पिंग करवाना बहुत ज्यादा जरूरी है। तीसरा चीज, अगर आपका बच्चा ब्रेस्ट फीडिंग लेते लेते बीच में से रोने लग जाता है या आधा ब्रेस्ट फीडिंग होने के बाद अनईजी हो जाता है, तो आपको ब्रेस्ट फीडिंग के बीच में बर्पिंग करवाना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। इनफैक्ट ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल हो सकता है। ये सब चीजें कितने दिन तक? आइडियली हम लोग बोलते हैं 4 से 6 महीने तक आपको बच्चे को बर्पिंग करवाना बहुत ज्यादा जरूरी है। बिकॉज तब तक एज सच बच्चा उठ के खुद होके नहीं बैठ रहा है। अगर आपका बच्चा पेट पे सरकना 5 साढ़े 4 महीने के आसपास शुरू कर देता है, तो फिर आपको ज्यादा बॉदर करने की जरूरत नहीं है। बच्चा टमी टाइम तो खुद होके कर रहा है। अगर आपका बच्चा उठ के बैठ रहा है, जैसे 6 महीने के बाद बच्चा बैठता है खुद होके, 6 से 8 महीने के आसपास, बट अगर आपका बच्चा खुद होके बैठ रहा है तो फिर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो कई बार बच्चा खाना खाएगा, बर्पिंग भी कर लेगा और वो चीजें मैनेज भी हो जाएगी। सो डोंट हैव टू बॉदर अबाउट इट। सो आइडियली 5 से 6 महीने तक, जब तक बच्चा पेट पे नहीं सरकता है या बच्चा खुद के उठ के नहीं बैठता है, आपको बर्पिंग करवाना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब आते हैं पॉइंट नंबर 2। शायद 4 साढ़े 4 महीने से पहले कभी कभी ऐसा हो जाता है कि बच्चे को हम लोग सो के दूध पिला रहे हैं या बच्चा बहुत ज्यादा गहरी नींद में है, बच्चा को बर्प के लिए उठा दिया तो बच्चा डिस्टर्ब हो जाएगा, नींद खुल जाएगी, तो हम लोग बर्पिंग ना कराए तो चलेगा क्या? अगर आपका बच्चा एक्सक्लूसिवली ब्रेस्ट फीडर है तो वैसे भी कभी कभी बर्पिंग नहीं करता। दूसरा चीज, अगर आपका बच्चे को स्पिट अप का इशू नहीं है तो आप बर्पिंग स्किप कर सकते हो। और तीसरा चीज, यूजुअली बच्चे के बॉडी में एक हार्मोन रिलीज होता है जो बच्चे का गैस फॉर्मेशन कम करता है, जो बच्चे के स्टमक का जो टाइटनेस होता है, जो क्रैम्पिंग सेंसेशन होता है गैसेस की वजह से, वो कम करता है। ये हार्मोन यूजुअली थोड़ा सा हाई पे रहता है शाम को 7 बजे से लेके मिडनाइट 1 बजे तक। तो अगर इस ड्यूरेशन में आपको लगता है कि बच्चा थोड़ा-सा ज़्यादा पीसफुल है, बच्चा इलॉन्गेटेड नींद में है, शायद मैंने नींद में ही फीड कर दिया है और बाकी कोई कंसर्न नहीं है, तो मैं स्किप कर सकती हूँ क्या बर्पिंग? तो आप स्किप कर सकते हो। सो ये हो गई कुछ बहुत बेसिक चीज़ें जो आप लोग को समझना चाहिए। अगर बच्चा 5 महीने के अंदर है, तो 7 से लेके 1 बजे के बीच में आप एक आध बार बर्पिंग स्किप कर सकते हो। बट बर्पिंग करवाना इज़ ऑलवेज़ अ बेटर प्रैक्टिस, स्पेशली पहले 6 महीने में। उसके बाद आप लोग धीरे-धीरे बर्पिंग ना भी कराओ तो चलता है, अनलेस आपके बच्चे को रिफ्लक्स का प्रॉब्लम है, गैस्ट्रो का इश्यू है, कॉलिक का इश्यू है। अगर इसमें से कोई भी इश्यू बच्चे को सीवियर है, तो फिर बर्पिंग करवाने के अलावा हमारे पास ऑप्शन नहीं है। हम लोग को बर्पिंग करवाना ही पड़ेगा। तो ये बेसिक चीज़ें याद रखो एंड मेक योर पैरेंटिंग जर्नी पीसफुल। थैंक यू सो मच ऑल ऑफ यू ये पर्टिकुलर वीडियो देखने के लिए। हैव अ ग्रेट टाइम एंड बाय।